A very good morning to all of you. Hope you all are fit and fine. Today we are doing English assignment number 3. Today we are going to start our English assignment number 3. But before starting our today's work, I would like to proceed with pledge. I commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behaviors. To always wear a mask or face cover, especially when in public places. To maintain a minimum distance of 6 feet from others. To wash my hands frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win this fight against COVID-19. Now we are going to start our today's work, and our today's topic is sound of vowel A. I am repeating what our today's topic is, sound of vowel A. लास्ट टाइम भी हमारा यही टॉपिक था, दैट इज साउंड ऑफ वोवल ए. हमने पहले 5 वर्ड्स लिखे थे, बट आज हम टोटल कितने वर्ड्स लिखेंगे? 8 वर्ड्स लिखेंगे. सो लेट्स स्टार्ट अवर टुडेज वर्क. फर्स्ट वर्ड इज BAT, बैट. BAT, बैट. देखो बच्चे, वोवल ए की साउंड आनी चाहिए. यहाँ पे वोवल ए की साउंड आ रही है ना, ए वोवल की साउंड आ रही है ना. यस, सो BAT, बैट. सेकेंड वर्ड इज CAT, कैट. CAT, कैट. Third one is VAN, van. VAN, van. Fourth one is FAN, fan. FAN, fan. Fifth one is CAN, can. CAN, can. Sixth one is MAP, map. MAP, map. Seventh one is GAP, gap. GAP, gap. Eighth one is LAP, lap. LAP, lap. I am repeating all of these words again. Now students, speak with me. First one is BAT, bat. Second one is CAT, cat. Third one is VAN, van. Fourth one is FAN, fan. Fifth one is CAN, can. Sixth one is MAP, map. Seventh one is GAP, gap. Eighth one is LAP, lap. क्लियर बच्चा? बच्चे, आपने ये सारे वर्ड्स अपनी इंग्लिश की नोटबुक पे लिखने हैं. हैंड राइटिंग बहुत अच्छी साफ़ सुथरी होनी चाहिए. ठीक है बच्चे? नाउ इट्स टाइम टू रीड पेज नंबर 5. ठीक है? सो स्टूडेंट्स, ओपन योर इंग्लिश बुक. दिस वन. द नेम ऑफ द बुक इज इंग्लिश फॉर जूनियर्स. The name of the book is English for Juniors. Okay students? So open the page number 5. Yes, this one. Okay. So this is page number 5, and topic of page number 5 is sound of vowel A. What is the topic?
साउंड ऑफ वोवल ए। जो मैंने अभी आपको असाइनमेंट पे वोवल ए की साउंड वाले जो वर्ड्स लिखवाए हैं ना, वही हमने यहाँ पे रिपीट करनी है। रीड अलाउड, आपने मेरे साथ बोलना है ऊंची आवाज़ में। क्लियर बच्चा? ओके, चलो फर्स्ट देखो बच्चे, ये किसकी पिक्चर है? दिस इज़ अ पिक्चर ऑफ बैट। बैट बॉल खेलते हो ना आप, ये किसकी पिक्चर है? बैट की। लेट्स रीड द स्पेलिंग्स ऑफ बैट। BAT, bat. I'm repeating, BAT, bat. ओके, नेक्स्ट पिक्चर देखो बच्चे, किसकी पिक्चर है? कैट की। कितनी प्यारी कैट है ना? यस, ये किसकी पिक्चर है बच्चे? कैट की। चलो कैट के स्पेलिंग्स रीड करते हैं। CAT, कैट। CAT, कैट। ओके, नेक्स्ट वन देखो, ये किसकी पिक्चर है? कैप की। जो हम अपने सिर पे पहनते हैं ना कैप, उसकी पिक्चर है। सो लेट्स रीड द स्पेलिंग ऑफ कैप। CAP, कैप। CAP, कैप। अब देखो, ये किसकी पिक्चर है? टैप की, जिसमें से पानी आता है ना, ये उसकी पिक्चर है। चलो टैप की स्पेलिंग्स रीड करें। TAP, टैप। TAP, टैप। नेक्स्ट, ये देखो बच्चे, किसकी पिक्चर है? ये फैन की। जब गर्मियाँ होती हैं हम फैन चलाते हैं ना, ताकि हमें गर्मी ना लगे, तो ये किसकी पिक्चर है? फैन की। चलो फैन की स्पेलिंग रीड करो मेरे साथ। FAN, फैन। FAN, फैन। ओके, ये किसकी पिक्चर है? वैन की। देखी होगी ना आपने, रोड पे वैन जाती होगी, स्कूल वैन्स। यस, सो वैन की स्पेलिंग क्या होती है? VAN, वैन। VAN, वैन। नेक्स्ट वन इज, ये देखो बच्चे, किसकी पिक्चर है? ये कार की, जिसमें बैठ के हम कहीं पे जाना होता है, हमने नानी घर जाना होता है या मासी हाउस जाना होता है, तो हम कार में बैठ के जा सकते हैं ना बच्चे। तो ये किसकी पिक्चर होगी? कार की। चलो कार की स्पेलिंग्स रीड करें। CAR, कार। CAR, कार। ओके, ये किसकी पिक्चर है बच्चे? जार की। किसकी पिक्चर है? ये जार की। चलो जार की स्पेलिंग रीड करें। JAR, जार। JAR, जार। ओके, नेक्स्ट, ये देखो, ये इस पिक्चर में ये जो बच्चा है वो भगवान जी के सामने क्या कर रहा है? प्रे कर रहा है। जब हम भगवान जी के सामने हैंड ऐसे कर लेते हैं ना, दोनों हैंड ज्वाइन कर लेते हैं हम, इसका मतलब ये होता है कि हम प्रे कर रहे हैं। ठीक है बच्चा? ये देखो, प्रे की स्पेलिंग्स क्या होती हैं? PRAY, प्रे। PRAY, प्रे। ओके, ये किसकी पिक्चर है बच्ची? ट्रे की। अगर हमारे घर पे कोई गेस्ट आते हैं तो हम उनको पानी या चाय या कुछ भी सर्व करते हैं तो हम ट्रे में लेके जाते हैं ना सारा सामान, तो ये वही वाली ट्रे है। ठीक है बच्चे? ट्रे की स्पेलिंग रीड करती हैं। TRAY, ट्रे। TRAY, ट्रे। चलो बच्चे, सारे स्पेलिंग्स हम दोबारा रीड करते हैं। फर्स्ट वन, ये किसकी पिक्चर थी? बैट की। बैट की स्पेलिंग क्या होती है? BAT, बैट। सेकंड बच्चे, ये किसकी पिक्चर थी? कैट की। कैट की स्पेलिंग क्या होती है? CAT, कैट। नेक्स्ट बच्चे, ये किसकी पिक्चर है? कैप की। कैप की स्पेलिंग CAP, कैप। नेक्स्ट बच्चे, ये किसकी पिक्चर है? टैप की। टैप की स्पेलिंग TAP, टैप। ओके, ये किसकी पिक्चर है? फैन की। फैन की स्पेलिंग FAN, फैन।
ये किसकी पिक्चर है? वैन की। वैन की स्पेलिंग क्या होती है? VAN, वैन। नेक्स्ट, ये किसकी पिक्चर है? कार की। कार की स्पेलिंग क्या होते हैं? CAR, कार। ये किसकी पिक्चर है? जार की। जार की स्पेलिंग क्या होती है? JAR, जार। नेक्स्ट बच्चे, ये किसकी पिक्चर है जिसमें एक बच्चा भगवान जी के सामने प्रे कर रहा है? PRAY, प्रे। ये किसकी पिक्चर है? ट्रे की। ट्रे की स्पेलिंग TRAY, ट्रे। ओके बच्चे आपने सिर्फ आज की असाइनमेंट में जो आपका आज का वर्क है उसमें सिर्फ आपने पेज नंबर 5 की ये पिक्चर्स वाले जो वर्ड्स हैं ना सिर्फ वो रीड करने हैं। विदाउट पिक्चर्स वाले ये मैं आपको नेक्स्ट असाइनमेंट में करवाऊंगी। क्लियर बच्चा? ओके, नाउ इट्स टाइम टू स्टार्ट अवर इंग्लिश राइम। हमने लास्ट टाइम इंग्लिश की राइम की थी ना, थैंक यू गॉड। What is the name of English rhyme? Thank you God. I am repeating, thank you God. Last time बच्चे हमने फर्स्ट 4 लाइन्स की थी इस राइम की। हमने लास्ट असाइनमेंट में फर्स्ट 4 लाइन्स की थी। अब इस असाइनमेंट में हम कितनी लाइन्स करेंगे? लास्ट 4 लाइन्स करेंगे। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। Thank you God for the birds that sing. I'm repeating, thank you God for the birds that sing. Thank you God for everything. चलो बच्चे मेरे साथ रिपीट करो, थैंक यू गॉड। बोलो, थैंक यू गॉड for the birds that sing, for the birds that sing. Thank you God. I'm repeating, thank you God for everything, for everything. चलो अगेन रिपीट करते हैं, थैंक यू गॉड फॉर दी बर्ड्स दैट सिंग। Thank you God for everything. Let's repeat again. Thank you God for the birds that sing. Thank you God for everything. ओके बच्चे आपने ये राइम सिर्फ घर पे ऑरली रिवाइज करनी है। आपने ये राइम्स वाली जो लाइन्स है ये आपने अपनी इंग्लिश की नोटबुक पे नहीं लिखनी, ठीक है? आई एम रिपीटिंग, आपने ये लाइंस इंग्लिश की नोटबुक पे नहीं लिखनी, आपने सिर्फ ऑरली इसको रिवाइज करना है, ठीक है? आज मैंने आपको लास्ट 4 लाइंस करवाई हैं। जो पहली वाली असाइनमेंट थी मैंने उसमें आपको फर्स्ट 4 लाइंस करवाई थी, ठीक है? और आज हमारी ये राइम फिनिश हो गई है, ठीक है बच्चे? ओके, गुड बाय, टेक केयर।